95 500 में AMD राइजन का पीसी विद 22 इंच मॉनिटर के साथ। और स्पेसिफिकेशन जो हमने इसके अंदर यूज़ किए हैं उसमें राइजन 5 2600X का प्रोसेसर है, ट्रेसर का A320M मदरबोर्ड है, 2 हीट पाइप वाला RGB CPU कूलर है, 16 GB रैम है, 128 GB की SSD है, 500 GB की हार्ड ड्राइव है, थंडर का 3 ARGB फैन वाला केस हमने यूज़ किया है, और RX 580 8GB 2048 SP वाला ग्राफिक कार्ड है, और साथ एक मॉनिटर है 22 इंच का 60 हर्ट्ज 1080p, और इसके साथ साथ पावर सप्लाई इसकी 500 वाट है। और कंप्लीट बिल की जो कॉस्ट आती है 95 500 विद मॉनिटर।